अंदर जो भी हाँ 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 नहीं नहीं उनके ना आप रूम में ही रखो, वहाँ नहीं लेंगे। कॉपी आएंगी ना? हाँ हाँ ठीक है, एक बार बता देना सर, एक बार। अच्छा मैं बोल दूँ। पिछले बार लाए थे तो गुस्सा हो रहे थे, मुझे बता रहे ऐसे हाँ बोल देना। हाँ पिछले बार हमने रख दे रहा ना, तो बोल रहे थे कहाँ पे रख के चले गए। एक बार बोल देना ना, आपका बहुत आ गया। ठीक। एक बार गायत्री मंत्र बोलेंगे। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। दोनों क्लियर रहिए, जो जरूरी है वो चर्चा कीजिए, अपने मुखंड पर लीजिए, आंखों से लीजिए। हमें से कितने लोग ऐसे जो पहले भी आ चुके, आप उठाएंगे 1 2 3 4 5, उनके लिए ताली बजाइए जोरदार। आप सब बड़े सौभाग्यशाली हैं जो अपने जीवन को एक और नई दिशा देने के लिए यहाँ बता रहे हैं। इसमें सबसे जरूरी काम है वो है ग्रहण करना। किसी संत ने कहा, भाषण देते हैं तन भर, सुनते हैं मन भर, ग्रहण नहीं करते कण भर। जो कुछ आपको इन 7 दिन में मिलने वाला है, यदि इसको ग्रहण नहीं किया तो कोई लाभ नहीं। तो उसके बहुत जरूरी है कि हम हर कार्यक्रम में 100% लाभ लें। हर कार्यक्रम समय से 5 मिनट पहले आए, और जब तक पूरा कार्यक्रम समाप्त ना हो तब तक करना है। इस बात का ध्यान करें। मैं डॉक्टर साहब से अनुरोध करूंगा, जरूर करें। आइए, सुनील जी, किसी के पास मोबाइल फोटो ले सकते हैं? आइए। ओम तमसो मा ज्योतिर्गमय असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतं गमय। ओम शांति शांति शांति। ओम शांति शांति शांति। आपके मिसेस को जय निर्मली आ रही है, डॉक्टर साहब बुला रहे हैं आपको। Somebody is looking for pads. जोरदार तालियां बजाइए। जिनको पैड चाहिए हाथ उठा ले, पैड ले ले, खिचड़ी बांट लीजिए। आधे तरफ दे दीजिए, आधे तरफ दीजिए। पैड ले लीजिए, पेन ले लीजिए। वो पेन चाहिए, पेन ले लीजिए, पैड। जो कुछ हम
वचन सुनेंगे भूल जाएंगे, लेकिन जो कुछ लिखेंगे वो कई साल तक आपके पास रहेगा। इसलिए प्रयास करिए कि जो मिले उसका लाभ उठाएं। दो दिन लगे ना, दो दिन लगे, आगे बढ़ के आगे ले लीजिए, आप उधर ले लीजिए। जिनको नहीं मिला खड़े हो जाए अपने स्थान पर, ताकि जल्दी काम हो। फट गया। और पेन एक अनुरोध किया गया था आपसे, जो व्हाट्सएप पढ़ा होगा, कृपया परिचित के पास ना बैठे, अपरिचित के पास बैठे ताकि आपका परिचय बढ़े। अभी 6 लोगों के यहाँ गट बनाए जाएंगे। आप अपने अपने गट का नंबर ध्यान रखेंगे, उसी हिसाब से अंतिम दिन तक काम होगा। डॉक्टर शुक्ला In the morning we had a game. We played a game, name game. We are going to play the name game almost every day, in which we get to know each other's name. Then during the camp we all live like one family. We do form groups. Groups तो बनाते हैं, but that group is a smaller family, but we are all a joint family. We are all one joint family in which we have uncles and aunts and cousins and all kinds of relationship जो होता है घरों में, but joint family में वो हम लोग हैं. In which case we will all have comfort during the camp, and we will enjoy the camp more than any other camp so far attended by you. जितने भी कैंप आपने अटेंड किया इससे पहले, उससे ज़्यादा मज़ेदार ये कैंप होना चाहिए, इसलिए हम लोग एक परिवार हो जाते हैं। तो एक दूसरे का मदद करना ही इसमें प्रथम ध्येय है। हमारा ध्येय होना चाहिए कि एक दूसरे का मदद करें, ताकि हम सबको मदद करने वाले को मदद लेने वाले से ज़्यादा मज़ा आता है। That is the theme of the whole and nature cure lifestyle. Nature cure lifestyle क्या है? Helping others through any means that you can. हर एक अपना अपना हुनर होता है, अपना काबिलियत होता है, उसके ज़रिए दूसरों को मदद करना। कुछ ऐसे मदद होता है जिससे कि दूसरों को तकलीफ होता है, वो नहीं करना है, ओवर पावरिंग। ये कुछ लड़के थे, निकले मदद करने के लिए। उन्होंने कहा कि ये जो ओल्ड एज पीपल हैं उनको सड़क क्रॉस करने के लिए हेल्प करते हैं। तो एक लेडी तो एक बार क्रॉस कर दिया, वहां से दूसरा लड़का उसको यहाँ क्रॉस कर दिया। अरे भाई अभी तो लाया था, तुम क्यों कर रहा है? शोर मचाने लगे। जबरदस्ती किसी को मदद ऐसे मत कर देना कि मुसीबत हो जाए। थ्रू आउट द कैंप ऐसे बहुत सारे मजाक होंगे। We'll have lot of fun. We'll have lot of games also. Every day there will be games. Every day there will be music and singing sessions. तो सारा कुछ होगा, सत्संग होगा रोज। So ये the whole camp is, जब नेचर क्योर क्लासेस हो रहा है, बाकी क्लासेस की तरह नहीं है ये। इसमें क्या होता है कि लाइफ एक्सपीरियंस, जो लाइफस्टाइल सीखना है तो लाइफ एक्सपीरियंस इसमें भरा होता है। तो मेरा एक्सपीरियंस मैं शेयर करूंगा आपको, और सबको मौका मिलेगा अपना अपना एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए। और जो ग्रुप्स हम बनाएंगे, उस ग्रुप्स में क्या होगा, डिस्कशन होगा, जो टॉपिक बात किया। हमेशा रिफ्रेशिंग सेशंस होंगे जिसमें रिवाइज करके आप लोग अपना क्लैरिफाई कर लेंगे। नेचर क्योर इज अ मिशन।
प्राकृतिक चिकित्सा जो है चिकित्सा पद्धति ही नहीं है। नाम हो गया पॉपुलर कि प्राकृतिक चिकित्सा है, नेचुरोथेरेपी बोलते हैं, वो सब नाम इसका नहीं है। प्राकृतिक जीवन शैली ही इसका असली नाम है। लेकिन आप लोग यहाँ पर जो सीखेंगे उसको जीवन शैली में बदलना है, अपने अपने जीवन में ढालना है। और यहाँ पर एक दिन के अंदर ही आप लोग सीख जाएंगे कि कैसे इसको डालना है। तो आज आपने ब्रेकफास्ट खाया है, अब लंच खाने वाले हैं थोड़ी देर में। ये सब जो है आदत नहीं है आपको। पहले ब्रेकफास्ट में इसके साथ और कुछ लेते थे, उसके साथ और कुछ लेते थे, वो सब पहले की आदत है। यहाँ इसलिए आए हैं कि नए आदत को कैसे अपनाएं। अपनाने के लिए कंपनी मिल गया आपको, इतने लोगों का साथ मिल रहा है, तो आप जब नए आदतों को लेंगे तो उसमें मज़ा आ जाता है। सब लोग करें। घर में क्या होता है, एक वो पकौड़े खा रहे हैं, हम सलाद खा रहे हैं, तो मुश्किल हो जाता है। हमें भी पकौड़े खाने का दिल करता है। यहाँ सभी लोग सलाद खा रहे हैं, सभी लोग फल खा रहे हैं, तो ये एक समाज बन गया, ये एक हमारा अपना फैमिली हो गया। इसमें मज़ा आ जाता है, आसान हो जाता है। हम लोग तो उपवास भी करने वाले हैं। बुधवार को हम लोगों का बहुत बढ़िया फीस्ट है। वो क्या फीस्ट है? आकाश तत्व का। कभी आपने चखा नहीं होगा, तो आप अब चखेंगे तो और भी मजा आएगा, क्योंकि न्यू डिश है ये। तो जो जानते वो हंस रहे। जितने भी बढ़िया बढ़िया खुराक आपने खाया, रेसिपीज खाया है, वो सब कहाँ से बना है? पौधों से, पेड़ पौधों से आता है। उसका ये बना दिया, मसाला डाल दिया, ये डाल दिया, करके कुछ ना कुछ कर देते। ये सब ओरिजिनली उत्पन्न होता है सिर्फ कुदरत से। अब देखो कौन है, और उनसे बोलो थोड़ी देर में बात करेंगे। तो ये इस कैंप में ही नहीं, जितने भी कैंप मैंने अभी अटेंड किया है और कंडक्ट किया है, उसमें सब लोग इतना अच्छा एक्सपीरियंस बता रहे थे। लास्ट डे में तो रो रहे थे सब कि छोड़ के जा रहे हैं परिवार को। ऐसे दोस्त हो जाते हैं। और परिवार में जो जितना कुछ खुशी है हमें मिलता है, उससे ज़्यादा खुशी यहाँ मिलता है, क्योंकि बड़ा परिवार है, जॉइंट फैमिली है। और हर रोज जो जो प्रॉब्लम्स आता है ना, उसको कैसे सॉल्व करना है वो हमें मिलकर के सॉल्व करना है। हर जगह में सब कुछ ठीक होगा ऐसे तो होता नहीं। प्रॉब्लम्स तो होता ही है। प्रॉब्लम्स हेल्प्स अस टू मैनेज इट इवन बेटर फॉर नेक्स्ट डे। कल ऐसा ना हो, इसलिए हम आज से प्रॉब्लम को देख करके, डिस्कस करके सुविधा कर लेंगे, कल नहीं हो। इसमें पूरा आप लोगों को टाइम टेबल दिया जाएगा। उस टाइम टेबल के अनुसार टाइम पर आना है। ये देखिए कि कोई भी क्लासेस मिस मत करो। इतना बड़ा नंबर है, क्लासेस में देखते हैं 5-6 जने है ही नहीं, कहीं टहल रहे हैं, कहीं कुछ सो रहे हैं। कमरे में जाना तो है ही नहीं। कमरे में तो तब जाना जब सोने का टाइम होता है। अदरवाइज डोंट गो टू योर रूम। सुबह का एक बार जो टोना लेकर के अपना साफ ऑफ करके एक बार आ गए ना, फिर शाम को ही जाना। ऐसे करने में क्या होता है, होल डे वी आर हैविंग फन। Every minute of your daily routine has been already planned. आपका क्या क्या करना है हर मिनट का सारा प्लान पहले ही कर चुके हैं। तो इसलिए हम लोग बिजी रहेंगे और नई नई बातें सीखते रहेंगे। तो इस कैंप में जो ग्रुप्स अभी बनेंगे, you can be having the same group for some time and you can have a different group another time. बट ग्रुप का क्या मिलेगा? ड्यूटीज मिलेगा। देयर आर सर्टेन सो मेनी फॉर्मेलिटीज दैट हैज टू बी कंप्लीटेड। अनलेस यू ऑल कोऑपरेट इट विल नॉट बी डन। सो हम सब ने ये काम जो है कैंप का शेयर करके करना है। और इसके बाद एक इम्पॉर्टेंट और बात रह गया कि रोज का डेली रिपोर्ट लिखना है। ये आज क्या क्या ट्रीटमेंट हमने कर लिया है और अब मेरे दर्द का लेवल कितना है।
सब लोगों का दर्द होता है, किसी का और कुछ सिम्टम्स होते हैं, उसका सिम्टम्स का ग्रेड करना होता है 0 to 10। बहुत ज़्यादा तीव्र गति से दर्द हो रहा है तो 10 नंबर हो गए, दर्द कम हो गया तो 8 हो गया, 7 हो गया, ऐसे उसको ग्रेड करना है। तो इससे पता लगता है कि ट्रीटमेंट में इतना सारा किया है, उसका असर इतना अच्छा हो रहा है। ये रिपोर्ट जो है आप लोगों को भी एनकरेज करेगा, और इस रिपोर्ट से हम क्या करते हैं, वी पब्लिश जर्नल्स टू शो अदर्स दैट सो मेनी पीपल अटेंडेड दिस कोर्स, दे हैड ऑल दीज प्रॉब्लम्स एंड दैट प्रॉब्लम लेवल वेंट ऑन गोइंग डाउन। ये प्रॉब्लम कम होते गए, इस इलाज से फायदा होता है। लोगों को पता चलना चाहिए ना, जब पता चल जाता है कि ऐसे फायदा होता है तो और लोग लाभ उठा सकते हैं। एंड इट्स अ वेरी encouraging thing that we have joined in a very good number, and there are some people who are disappointed that they could not join this camp, but we are trying our best to talk to the management to include some more seats. But let's see, whatever we have, let's make the best out of it. If you have any questions or suggestions, please raise your hand and we will entertain. किसी को कोई प्रश्न पूछना हो और या कोई सजेशंस हो तो इसमें इस वक्त कहिए। ओके, दैट्स गुड। आगे का अभी का प्रोग्राम में ये है कि I have to show you that this is an equipment which we are using. We call it Tona, and you may, if you don't have your own, I advise you to have your own Tona, so that before you come to yoga class in the morning, योगा क्लास में सुबह आने से पहले इसका प्रयोग अपने कमरे में ही कर लें। आफ्टर हैविंग योर नेचुरल मोशन, पहले मोशन हो या ना हो, अटेम्प्ट करना ज़रूरी है। अटेम्प्ट करने के बाद इस टोने को यूज़ कर सकते हैं। तो बाकी सामान तो हम यूज़ नहीं करते हैं। आई डोंट रेकमेंड यूजिंग दिस यू कैन यूज दिस फॉर स्क्रबिंग, ये तो यूज़ कर सकते हैं। और ये आई वॉश कप है, ये भी यूज़ कर सकते हैं इफ़ समबडी वांट्स टू क्लीन अप योर आई, जैसे आपके लिए अच्छा रहेगा और लोगों के लिए भी है। ये पट्टियाँ हैं, ये भी अलग अलग जगह में यूज़ होता है, इसका भी मैं रेकमेंड करता हूँ। तो ये सब बाद में कर सकते हैं आप लोग। इनसे आनंद जी हैं, इनके पास जो स्टॉक है ये डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। एंड देन देयर आर थेरेपीज, किसी को हिप बात लिखा है, किसी को स्पाइनल बात लिखा है, किसी को टोना लिखा है, किसी को मड पैक लिखा है, हर्बल पैक लिखा है। हर्बल पैक के लिए तैयारी उन लोगों ने करना पड़ता है, इसलिए पहले से बताना पड़ता है उनको इतने लोगों का हर्बल पैक है, तो हर्बल पैक वो तैयार कर लेते हैं। मड पैक तो हमेशा तैयार मिलता है, तो मड पैक लगा सकते हैं। मड पैक लगाते वक्त क्या होता है, देयर इज एन प्रोसेस कॉल्ड ऑस्मोसिस by which there is an interchange of fluids. Water from the mud will go into the body and dirty water will be pulled out. There is toxic fluids in the body, in any parts of the body, that will be pulled out. Usually this area of the abdomen has a lot of problems. So we give a mud pack over this area and that helps a lot in digestion, constipation. सारा सब में ये मदद करता है। So everybody has got the treatment written for this afternoon, right? Yes. Okay. Some people are left over, वो अभी कर देंगे पूरा। बाकी सब लोगों को ट्रीटमेंट टाइम में जाना है, थेरेपी टाइम अभी नहीं हुआ। उससे पहले we will have some classes telling you about the topics that's going to be covered, and if there is any particular topic you are interested, then we can also cover that. Let me, आपको कुछ कहना तो कह दीजिए, मैं कोई टॉपिक से अच्छा ग्रुप डिस्कस कर दिए, ग्रुप फॉर्म करिए। आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिनके घर में दवाई नहीं आती? आते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। बहुत बढ़िया, ताली बजाइए इनके लिए।
इन 12 के अतिरिक्त ऐसे कितने लोग हैं जो स्वयं दवाई नहीं खाते? 1 2 3 4 5 6 15 12 27 लोग ऐसे हैं। बाकी लोग जो हैं, जिनके घर में दवाई आ रही है या जो स्वयं दवाई खा रहे हैं, उनको दवाई छोड़नी है। आप मेरे साथ बोलिए, जो संकल्प करते हैं, सब नहीं बोले तो बोलिए, मैंने कहा था 100% लागू करेंगे हर चीज। जो संकल्प करते हैं, उन्हीं के संकल्प पूरे होते हैं। तो आप यहाँ से संकल्प लेकर जाएंगे कि हमको दवाई नहीं खानी। उन्नीस 1993 में मुझे चोट लगी, जख्म हो गया, वो जख्म ठीक नहीं हो रहा, भर नहीं रहा। किसी प्रश्न का उत्तर जो देंगे ना, सब बैठे में नहीं देंगे, हाथ उठाएंगे, फिर जिससे पूछो वो बताएगा। तो कौन सा रोग था ये? चोट लगी, बैठे में नहीं बोलना, मैंने बोला है, हाथ उठाइए, फिर मैं पूछूंगा कौन बताएगा। हाँ बताइए। डायबिटीज। खड़े होकर बोलना चाहिए। शुगर। मैंने संकल्प लिया 14 जनवरी 1994 को, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जो शुगर की दवाई खा रहे हैं 10 साल से, 15 साल से, 20 साल से खाए जा रहे हैं। तो क्या मुझे भी जीवन भर दवाई खानी पड़ेगी? 14 जनवरी 1994 को संकल्प लिया, आज के बाद दवाई नहीं खाऊंगा। उससे पहले मैं हर महीने बीमार होता था, भयंकर सर दर्द होता था, नवलजीत की गोली खाता था, 3-4 कंबल डालता था, पसीना निकलता था, ठीक हो जाता। सर दर्द वाला दिन आया, मैंने पिताजी से कहा मैं दुकान नहीं जाऊंगा। 10 साल पहले दुकानदारी छोड़ दी थी। 15 अगस्त का मेरा जन्मदिन होता है, 15 अगस्त 2008 को मैंने सब छोड़ दिया, वानप्रस्थ किया। पिताजी से कहा मैं दुकान नहीं जाऊंगा। क्यों? सर दर्द है। चले गए। श्रीमती नवलजीत की गोली लेकर आ गई। मैं कहा मुझे नहीं लेनी। क्यों? मैंने छोड़ दी। कब छोड़ी? 14 जनवरी को। 40 साल से जो यहाँ घुसे हुए थे रोग, वो आराम से छोड़ने को तैयार नहीं, जैसे अंग्रेज छोड़ने को तैयार नहीं थे। पूरे दिन दुखी रहा। श्रीमती जी कई बार आई, आधी गोली ले लो, चौथाई ले लो, कोई गिनीज बुक में नाम नहीं जाएगा। मैं ना जाए, मुझे गोली नहीं खाई। 6 महीने दुखी रहा मैं। हिम्मत कहां से आई कि विजय तू लोगों से कहता है चाय छोड़ दो, बीड़ी छोड़ दो, सिगरेट छोड़ दो, शराब छोड़ दो, क्योंकि नवलजीत तो छोड़ नहीं सकता। यहां से हिम्मत आई और 6 महीने दुख उठाने के बाद आज तक दवाई की आवश्यकता नहीं पड़ी। 25 साल। ये दवाइयां छोड़कर जानी है आपको। पिछले वर्ष मेरे लेक्चरर श्रीराम कॉलेज के मिल गए मुझे पार्क में घूमते हुए, बड़ा मुरझाया हुआ था चेहरा। मैंने गुरुदेव आपको क्या हो गया? कहना विजय साहब, मुझे ऐसे बोलते, विजय साहब 23.5 घंटे घर में रहता हूँ, आधे घंटे जबरदस्ती पार्क में आता हूँ, बस की नहीं रहा। मैं घर गया, डब्बा रखा था दवाइयों का, सुबह से शाम तक रोटी नहीं खाती, उनकी दवाई खाती। उनकी श्रीमती जी दवाइयाँ, उनकी दवाइयाँ। कहले बैंक वाला भी घर में आता है मेरे साथ, मैं बैंक नहीं जा सकता। आधा घंटा उनकी श्रीमती जी पर लगाया, आधा घंटा उन पर लगाया, 1 घंटा लगाकर उनको लेकर आया यहाँ। यहाँ का रोज कहते थे एम्बुलेंस खड़ी है ना, कहाँ खड़ी है वो, बिना दवाई कैसे रहूंगा? आप चिंता नहीं करो, बिना दवाई रहोगे, कोई दवाई आपको नहीं खानी, एम्बुलेंस खड़ी है। रोज कहते थे एम्बुलेंस खड़ी है ना, एम्बुलेंस खड़ी है ना। और 7वें दिन हैरान थे कि 7 दिन मेरा बिना दवाई गुजारा कैसे हो गया। लगा अगर हिम्मत है, जो 7 दिन में करा है, जो सीखा है, उसको प्रतिदिन करते रहना, दवाई की आवश्यकता नहीं। स्वामी रामदेव जी के 2 केंद्र हैं, बीच में नहीं पूछने के लिए समय बोलो। स्वामी रामदेव जी के 2 केंद्र हैं, एक का नाम है पतंजलि, दूसरे केंद्र का क्या नाम है? बैठे हुए नहीं बोलो। मेरे बहुत नेचुरोपैथी के कार्यक्रम होते हैं, फ्री होते हैं, कोई चार्जेस नहीं है। दरी मेरी, माइक मेरा, पार गवर्नमेंट का, आप जब चाहो लगा सकते हैं।
झंडे वाला मंदिर में कार्यक्रम था मेरा 12 दिन का, और 12 दिन ये बताता रहा, बैठे में कोई नहीं बोलेगा, लेकिन 12 दिन में भी समझ नहीं पाया आपको, तभी 2 ही मिनट हुए। तो जब संकल्प हम जीवन में लाते हैं तब हम पूरे उतर पाते हैं। संकल्प नहीं लाएंगे तो पूरा नहीं कर पाएंगे। तो स्वामी रामदेव जी के 2 केंद्र हैं, एक का नाम पतंजलि, दूसरे का नाम कौन बताएगा? किसी को नहीं पता। योग ग्राम, आपने हाथ नहीं उठाया, नहीं ऐसे नहीं बताइए। मैं अपने हर कार्यक्रम में मौका देता हूं लोगों को, और बड़े सरल प्रश्न होते हैं। आज तक किसी भी प्रश्न पर 100% हाथ नहीं उठे, बड़े सरल प्रश्नों पर 100% कहीं नहीं, वही देखना चाहता हूं। उसका नाम है योग ग्राम। योग ग्राम पतंजलि में आयुर्वेद से इलाज होता है, योग ग्राम में बिना दवाइयों के इलाज होता है, नेचुरोपैथी से इलाज होता है। मैं गया, भोजनालय में वाक्य लिखा हुआ था, मुझे 10 बार पढ़ना पड़ा, समझ नहीं आया क्या लिखा था। यदि आप स्वस्थ हैं तो दवाई की आवश्यकता नहीं, यदि आप स्वस्थ नहीं हैं तो दवाई की आवश्यकता नहीं। क्या कह रहा है ये, समझ नहीं आया। 10 बार पढ़ा, फिर मैंने उसका विस्तार पढ़ा नीचे। आप में इसको बता सकता है क्या कहना चाह रहा हूं, फिर विस्तार बताऊंगा। हाँ बताइए। वो ये कहना चाह रहे थे कि हमसे दवाई लो, हमसे दवाई लो। हमारे यहाँ पर जो प्रोडक्ट्स बनते हैं नहीं, शायद ना ना, हाँ किचन ही हमारी दवाई है, किचन ही हमारी दवाई। हाँ, उन्होंने वहां लिखा था उसमें, यदि हम स्वस्थ हैं तो दवाई की आवश्यकता नहीं, यदि स्वस्थ नहीं है तो भी दवाई कुछ नहीं करने वाली। दवाई तो आपको बर्बाद करेगी, दवाई रोगों को दबाती है, नेचुरोपैथी रोगों को भगाती है। ये उसका विस्तार। इसलिए हमको नेचुरोपैथी के 5 मित्र बनाने हैं, वो 5 हमारी हथेली में है। मिट्टी, पानी, धूप, हवा, आकाश, सब रोगों का करते सत्यानाश। इन 5 से दोस्ती करनी। हम बचपन में गाना गाते थे, नन्हे मुन्ने बच्चे तेरी मुट्ठी में क्या है, मुट्ठी में है तकदीर हमारी, हमने किस्मत को बस नहीं किया। इन 5 से दोस्ती। आइए ग्रुप्स बना दिया, आइए अभी बना रहा हूँ। तो दैट्स व्हाट बिफोर आई केम। हाँ देख रहा हूँ। वो टॉपिक्स है इसमें लिखा है। जगदीश जी से अनुरोध करूंगा, आए जरा महाराज जी को गुरुदेव पे बनाए। प्लीज, ये लास्ट डे ये टॉपिक्स नहीं है। ओके, आई विल गिव यू अ जनरल आइडिया। आज फर्स्ट डे है, टुडे विल बी इंट्रोडक्शन अबाउट नेचर क्योर एंड व्हाई नेचर क्योर इज बेटर सिस्टम देन एनी अदर सिस्टम। आज सिर्फ आप लोगों को ये बताया जाएगा कि प्राकृतिक चिकित्सा क्या है और ये अन्य चिकित्सा पद्धतियों से बेहतर क्यों है। ये दोनों बात अभी बता देंगे सुबह के सेशन में। फिर उसके बाद लंच सेशन के बाद क्या होगा कि वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट फिलॉसफी ऑफ नेचर क्योर, टेनेट्स ऑफ नेचर क्योर। और फिलॉसफी क्या होता है, तत्व, मूल तत्व, प्राकृतिक चिकित्सा का मूल तत्व क्या है और इसका जो कानून क्या है इसके अंदर, जिससे कि हमें पता लगता है कि अन्य चिकित्सा पद्धति इसमें शामिल कर सकते हैं या नहीं। कई जितने मुंह उतनी दवाइयाँ बोलते हैं ना, हर एक आदमी अपना अपना इलाज बताते रहता है, ये ऐसे करो वैसे करो। हमें वो चीज़ को अपनाना है या नहीं। वो तो ऐसे कहते हैं, ये तो ऐसे कहते हैं, कहाँ जाएं? ये समझने के लिए कानून बहुत जरूरी है। कानून का पता लग गया कि ये सब कानून है, तो उस कानून के दायरे में अगर आ रहा है
तो वो दूसरे पद्धति को अपना सकते हैं। नहीं आ रहा है तो उसको उन्हीं को कहना मुबारक हो आपको, करिए आप, हम नहीं करेंगे। प्राकृतिक चिकित्सा में जो टेनेट्स बताया जाता है उसी के अनुसार अभी तक हम लोगों ने चिकित्सा पद्धति को रखा है। नेचुरोपैथिक इंस्टीट्यूशंस बहुत हैं पूरे देश में, बहुत सारे नेचुरोपैथी के हॉस्पिटल्स हैं और कॉलेजेस हैं, सब सिखा रहे हैं। लेकिन उन सबसे अलग है जो हमारा नेचुरोपैथी का जो सिस्टम है, वो क्यों है अलग, उसमें क्या भिन्न है, वो सब समझाएंगे हम आज ही। तो इसको एक बार समझने के बाद बाकी जो सिद्धांत है वो और मार्गदर्शक गाइडलाइंस हैं वो सब उनको समझना और आसान हो जाता है इससे। और उसके बाद टॉपिक्स आएगा 5-fold फूड मेडिसिन। ये शरीर किस तरह बना है, किस चीज़ों से बना है, और 5 तत्व अभी जो विजयानंद जी समझा रहे थे, ऐसे ये 5 तत्व का जो रचना है वो कैसे हुआ है और इसका जो विशेषता प्राकृतिक चिकित्सा में क्या है। What is the importance of 5-fold food medicine in nature cure, that we will also learn. And then we learn the application of each of these elements. There are some finer elements also other than 5-fold food medicine. That detail also will be given. Mind and health. That's a topic where we talk about the finer elements of other than 5 elements. How the mind influences on your body, on your mind, on your health. All that you will do. Then we will have unity. That's the biggest topic and the most important topic that shows the difference between other schools of naturopathy and this school. 5 unities we talk about. We all know that we are a triple unity of body, mind and spirit. And our physical, mental and spiritual health is one. हमारे शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक स्वास्थ्य एक है। ये स्वास्थ्य बोलने से सिर्फ शरीर नहीं होता है, मानसिक स्वास्थ्य भी उसमें आ जाता है। और उसके बावजूद आध्यात्मिक स्वास्थ्य के लिए अलग अलग जगह में जाने की जरूरत नहीं है। ये नेचर क्योर डॉक्टर इज कंप्लीट बाय बीइंग a physician, a psychologist and a spiritual leader. There is nothing about religion here. Spirituality is different from religion. It encompasses all the religions. That is spirituality. आध्यात्मिक के अंदर अलग अलग धर्म नहीं आते, सारे धर्म का एक ही मकसद है कि हमको शांति मिलना है, भगवान के पास जाना है, एक होना है। तो इसलिए हमको प्राकृतिक चिकित्सा में ये सिखाया जाता है कि कोई भी समस्या हो, मानसिक हो या आध्यात्मिक हो या शारीरिक हो, उसके रास्ते एक ही है। उसके बाद आता है कि एक एक जो पंचभूत है इनका एप्लीकेशन कैसे होता है। आकाश तत्व का प्रयोग कैसे किया जाता है, वायु तत्व का प्रयोग कैसे किया जाता है, इन सब के महत्व क्या है, ये सब सीखा जाता है। इसमें सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक तो होता है पृथ्वी तत्व। जब 4 तत्व हैं वो डायरेक्टली फूड है, पृथ्वी तत्व जो है वो डायरेक्टली फूड नहीं है। पृथ्वी से जो औषधियाँ होती हैं, वो पेड़ पौधे होते हैं, उनमें से वो पेड़ पौधे जो कि हमें आहार देते हैं। There are different plants and all over the world, and there are so many different creatures, and there are different plants are food for different creatures. So ह्यूमन क्रीचर्स के लिए क्या क्या फूड है, वो सिलेक्शन अलग है, वो कैसे सेलेक्ट किया जाता है उसका भी मार्गदर्शन देता है।
अब ये खाना कैसे बनाना है, जो हम खाना खाते हैं वो स्वस्थ होना चाहिए। स्वस्थ आहार कैसे बनाना है, उसको कैसे खाना है, किस वक्त खाना है, वो एक अलग बड़ा चैप्टर है। वो जान लें तो बाकी सब कुछ जान लिया, ऐसा लगता है, लेकिन वो नहीं। दैट इज द स्मॉलेस्ट और इट्स अ सब्जेक्ट ऑफ लीस्ट इंटरेस्ट। उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट बाकी सारे सब्जेक्ट हैं, उसको समझ लेंगे तो खाना तो बहुत छोटी बात है। सबके ज़िंदगी में यही आया है समस्या, क्या खाऊं क्या नहीं खाऊं, ये खा लिया था फिर भी ठीक नहीं हो रही, ऐसे ही समस्या बोलते हैं। मैंने तो बिल्कुल नेचर क्योर किया है कि इतने सालों से कर रहा हूँ, ये नहीं ठीक हुआ, वो नहीं ठीक हुआ, ऐसे बहुत लोग बोलते हैं। मगर नेचर को कैसे फॉलो किया उसको एग्जामिन करने से we find there is lot of areas where improvement can be done। प्राकृतिक चिकित्सा फॉलो किया फिर भी फायदा नहीं हुआ ऐसे बोलते हैं लोग, उसमें हमें देखना पड़ता है कि क्या क्या फॉलो किया। वो देखने के बाद पता लगता है अरे इतने सारे एरिया में इम्प्रूवमेंट चाहिए और भी अच्छा कर सकते हैं। वो थोड़ा थोड़ा बदलाव करने से एकदम बहुत ज़्यादा फायदा दिखता है। लोगों के समझ में जो प्राकृतिक चिकित्सा है उसमें और असलियत में फर्क है। वो फर्क क्या है समझ लेंगे तो और आसान हो जाता है। कुछ ही दिनों में, अभी आप 7 दिन के लिए यहाँ हैं, 7 दिनों के अंदर इतना फर्क एक एक दिन में दिखने लग जाएगा, तो आपको विश्वास हो जाएगा कि आगे भी इसको करते जाऊं तो पूर्ण लाभ हो जाएगा। प्राकृतिक चिकित्सा क्या है? व्हाट इज नेचर क्योर? अभी तक आप लोगों को जो आइडिया है हाथ उठाकर बताएं, क्या प्राकृतिक चिकित्सा क्या है, बताइए। Being cured by the natural resources. बहुत अच्छा, बैठे। हाँ, ये आपको समझ में क्या आया? प्राकृतिक चिकित्सा क्या है, नेचर क्योर आपके समझ में क्या आया? आप ही को पूछ रहा हूँ, मेरे को। हाँ, ट्रीटमेंट बाय नेचुरल एलिमेंट्स। बहुत अच्छा। हाँ जी। Making our body naturally, it should be without the effect of external elements. What's your idea? My idea है सर, मुझे एक्सटर्नल सपोर्ट की जरूरत ना पड़े और मैं हमेशा स्वस्थ ही रहूं, कुछ इम्बैलेंस आए ही ना। So cure means to correct, and I think when we are correcting any imbalance, whether it is as you said physical, mental, or emotional, or spiritual, we are using the energy of nature. That is, in my opinion, So I understand nature cure is something which makes you go very close to nature, not only in terms of the environment but also to our own inner selves. Right. और करीब करीब सबने सही उत्तर दिया है। वो क्योर शब्द जो है उसका असली मतलब क्या है? It comes from a Latin word cura, that means care, to take care. There is no question of curing a disease. In nature cure, we don't cure a disease. रोग का इलाज नहीं करते हम, इंसान का इलाज करते हैं। इंसान का जो समझ है, इंसान का जो स्वास्थ्य है, उसको वृद्धि करना ही नेचर क्योर का एक लक्ष्य है। स्वास्थ्य को बढ़ाना ही हमारा लक्ष्य है। हम सब का स्वास्थ्य हम सब में है, किसी में कुछ ज्यादा स्वास्थ्य है, किसी में कुछ कम है। एकमात्र लक्ष्य क्या है यहाँ पर? स्वास्थ्य को बढ़ाना है। मान लीजिए ये कमरा अंधेरा है, अंधेरे में क्या होता है? रोशनी की कमी। रोशनी को बढ़ा दो तो अंधेरा दूर चले जाता है। रोशनी तो एक चीज है, अंधेरा कोई चीज नहीं होती। रोशनी की कमी को अंधेरा बोलते हैं। ऐसे ही स्वास्थ्य की कमी को रोग बोलते हैं। किसी में किसी तरह प्रकट होता है, किसी में और किसी की तरह प्रकट होता है। किसी का हाथ नहीं चलता, किसी का पैर नहीं चलता,
किसी का आंख नहीं दिखता, किसी का और कहीं अंग नहीं काम कर रहा, अलग अलग जगह में तकलीफ दिख रहा है, लेकिन सारे का एक ही परिभाषा है कि स्वास्थ्य की कमी। रोशनी की कमी को जैसे अंधेरा बोलते हैं, ऐसे स्वास्थ्य की कमी को रोग बोलते हैं। बस कुछ भी नहीं करना, रोशनी लाओ तो अंधेरा दूर हो गया। इसी तरह स्वास्थ्य को बढ़ाने से रोग भी दूर हो जाता है। कैसे दूर होता है, स्वास्थ्य को कैसे बढ़ाना है, यही शिक्षा यहाँ दी जाती है। स्वास्थ्य को कैसे बढ़ाना है, यही शिक्षा यहाँ दिया जाता है। तो इसके लिए मार्गदर्शन का आउटलाइन अभी बता दूंगा आप लोगों को। 5 क्या है? एम्पल एक्सरसाइज, एडिक्वेट रेस्ट, positive food, positive thinking, engage in activity that will bring out your talent, passion to help others. ये 5 हैं गाइडलाइंस। एम्पल एक्सरसाइज माने खूब सारा परिश्रम, मेहनत करना, व्यायाम करना, इसको एम्पल एक्सरसाइज बोलते हैं। एडिक्वेट रेस्ट माने जितना जरूरत है उतना आराम बहुत जरूरी है, और हमारे विचार सीधा रहे, अच्छा विचार रखना हमेशा। पॉजिटिव थिंकिंग को हिंदी में क्या बोलेंगे? समर्थ संकल्प, समर्थ संकल्प नहीं, सकारात्मक नहीं बोले, सकारात्मक सोच, सकारात्मक सोच, ठीक है, सकारात्मक सोच। और पॉजिटिव फूड को क्या कहेंगे? ऐसा पथ्य आहार बोलते हैं उसको। पथ्य आहार का मतलब पॉजिटिव फूड। और उसके बाद एंगेज इन एक्टिविटीज, ऐसा व्यवसाय हो आपका जिसमें आपका हुनर और आपका ऊर्जा नहीं, कल कौन सा शब्द बोला था? पैशन के लिए हिंदी में कौन सा शब्द है? रुचि, नहीं, रुचि, जुनून। आपका जुनून बाहर निकले और दूसरों को मदद करने के लिए योग्य हो। कोई भी काम कर ले अपने लिए पैदा हो, वो काम ठीक नहीं है। जिससे दूसरों का मदद हो वैसा व्यवसाय हो, और जिसमें आपका जुनून और आपका हुनर बाहर निकले। आपका जुनून नहीं निकलेगा तो जिंदगी भर कुछ भी व्यवसाय करो अच्छा नहीं लगता। जिसको अच्छा लगता है गाना गाने, उसको लगा दिया, तुम कारपेंटरी में लगा दिया, तो करेगा तो सही, लेकिन वो मजा नहीं आएगा, वो बात नहीं बनेगी। किसी भी उम्र में ये जुनून निकाल सकते हैं। ये कहना कि मेरा तो उम्र हो गया, अब क्या जुनून निकालूं, बचपन में मुझे गाने का शौक था, अब तो गा भी नहीं सकती, ऐसे नहीं होता। अभ्यास करने से हर एक व्यक्ति काबिल हो जाता है। Every person can become capable of doing anything that one person has passion in by practice. ये 5 जो मार्गदर्शन है, इसकी तरफ ही हमें बढ़ने के लिए ये मौका दिया जाता है। सत्संग में भी यही मौका दिया जाता है कि आपका कोई पैशन है उसको एक्सप्रेस करो। और डाइट जब बना के दिखाते हैं कि ये ऐसे बनाओ ताकि आपके घर में भी बना सको। घर में डाइट हमें चाहिए, लेकिन बनता नहीं। क्यों नहीं बनता? इसके लिए 3 रिक्वायरमेंट है। एक तो प्लानिंग चाहिए, एक तो आइडिया चाहिए, और एक तो उसके लिए प्रोवाइड द मटेरियल्स। प्लानिंग में क्या होता है कि मैंने सोमवार को ये खाना है, मंगलवार को ये खाना है, पहले निर्णय कर लो ताकि वो दोबारा रिपीट ना हो, वैरायटी मिलता जाए। और प्लानिंग करने के बाद वो मटेरियल्स प्रोवाइड करो, और बाद में उस पर लग जाओ। टाइम एलोकेट करो। 10 बजे मैंने ब्रेकफास्ट के लिए तैयार करना है, लंच के लिए तैयारी करना है, और ये सब्जियां हैं, इसको काटना है, इसको कद्दूकस करना है, इसको पीसना है, जो करना है उसको पहले निर्णय करके वो सलाद का मटेरियल को रख लेना। 20 मिनट से ज़्यादा लगना नहीं चाहिए अगर पहले से प्लान करो।
20 मिनट तो कोई बड़ी बात नहीं है। अगर अकेले के लिए बनाना तो उससे कम टाइम में हो सकता है। ये 20 मिनट क्यों बोल रहा हूँ कि 10 मिनट में तो तैयार हो जाता है, और 10 मिनट इसलिए चाहिए कि जो जो मशीन यूज किया है, चाकू यूज किया, टेबल यूज किया, सबको साफ करके वहीं वहीं वापस रखना है। ये नहीं रखोगे तो काम पूरा नहीं हुआ। ये तो गंद कर फैला के चला गया, क्या करते हो तुम? और लोग कहेंगे ना, हमें जो कुछ भी हमने इस्तेमाल किया उसको निकाल के साफ करके अपने अपनी जगह में रख दो, तब काम पूरा होता है। वरना आपने कुछ नहीं किया, गंद फैला दिया। मेरी वाइफ मेरे साथ इतना कंसिडरेट है, बहुत कंसिडरेट है कि वो मुझे मेरे सलाद बनाने के लिए मौका दे दे, तुम बना लो अपना सलाद। She is very kind to me. She allows me to make my own salad. पहले वो बना के देती थी, मैंने कहा इसमें थोड़ा नारियल और डाल दे, इसमें ये टमाटर और मिला दे। ऐसे मैं कहता था तो देखो भाई, तुमको तो बहुत अच्छा आइडिया है, कल से आप अपना सलाद खुद बना। आजादी, मैं खुद बनाता हूँ अपना सलाद और बहुत अच्छा बन जाता है। और उसको भी आजादी, उस वक्त उसको ना कोई बर्तन धोना है, ना कोई ये चाकू लेके काटने के लिए बैठना है। हम दोनों खुश हैं। ऐसे खुशी आप दोनों आपस में दे दीजिए, घर में किसी को परेशानी नहीं होगी। जो आप इस्तेमाल करते हैं उसको साफ करके रख दो, और भी अच्छा हो जाएगा। कभी कभी होता है कि किसी और ने यहाँ बर्तन मांजने के लिए डाल के चला गया, वो भी मांज के रखना पड़ जाता है कभी कभी, कोई बात नहीं। जब दूसरों को काम करते हैं और भी खुशी मिलती है उससे। लेकिन किसी का ये आदत होता है, ये तो साफ कर देगा, चलो डाल ही देते हैं,